हेलो फ्रेंड्स। आज मंगलवार 7 तारीख आज नवंबर 2023। दोस्तों आज ऑफिस को जाने का तो सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई मुझे, कल से बहुत ज़्यादा है, कल भी बहुत थी, इसलिए मैं ऑफिस नहीं गया। आज कभी मैं कैंसिल किया ऑफिस जाने का, घर से ही काम करूँगा। स्नान करके हो गया मेरा, झाड़ू लगाया घर में, अभी जाके बिस्किट और दूध लेके आता हूँ दोस्तों। जय भीम नमो बुद्धाय दोस्तों। तो चलते हैं, दूध बिस्किट लेके आते हैं। गाड़ी की चाबी, ये टॉवल सूखने को डालता हूँ दोस्तों। तो फ्रेंड्स ये लेके आया हूँ मैं, इसमें क्या है, इसमें चीकू लेके आया हूँ मैं, चीकू दोस्तों। ये चीकू लेके आया हूँ, टोस्ट चाय के साथ और ये बिस्किट्स स्वीट मार्ट में से लेके आया हूँ। ये गोकुल का दूध, अभी दूध मैंने गर्म करने के लिए रखा है दोस्तों। दूध गर्म होने के बाद चाय बनाऊंगा। चाय बनेगी, चाय के साथ टोस्ट खाऊंगा। फिर मेज़ का खाना बचा हुआ वो रात के लिए, मेज़ का टिफिन दे दिया रिटर्न। और ये मेरा जो टिफिन बॉक्स है उसमें मैंने पूरा, मेरा जो टिफिन बॉक्स था उसमें मैंने पूरा खाना निकाल के रखा हुआ है, तो रात को खाऊंगा वो। बाहर चलते दोस्तों, बाहर देखते क्या है। बाहर का नजारा, पेट्रोल पंप पे लाइन लगी है सीएनजी के लिए दोस्तों। चाय भी बन रही है दोस्तों, दूध गर्म हो चुका है, अभी चाय बना रहा हूँ दोस्तों। ये चाय टोस्ट आ गया मेरा, अभी किसी चाय टोस्ट खा लेता हूँ, पी लेता हूँ चाय, फिर आगे बात करेंगे। बहुत गर्म हो गई चाय। बढ़िया है। चाय पीने के बाद मिलते हैं दोस्तों। फ्रेंड्स चाय पी के हो गया है, वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, चैनल को प्लीज वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो वीडियो, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करो दोस्तों। अभी मेरी शिफ्ट 9:30 बजे है, अभी 4 बज रहे हैं, तो अभी थोड़ा सोऊंगा मैं, फिर उठूंगा, फिर
इसके बाद लॉग इन करके काम करूँगा, तो उसके पहले थोड़ा खाना खा लूँगा दोस्तों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। टिल देन बाय, टेक केयर दोस्तों।